لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين الرسول المصدق والنبي المؤيد والمصطفى الامجد مولانا وسيدنا ابي القاسم محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنه الله على اعدائهم اجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال مولانا الإمام الحادي عليه الصلاة والسلام السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة صلوات الله عليه وسلم أعزائنا الكرامي کل جو سلسلہ آپ کے سامنے شروع کیا گیا تھا اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے چند باتیں جلدی جلدی آج پھر اپنے نوجوانوں اور بچوں کے لیے گزارش کرنا ہے. بہرحال بزرگ واقف ہیں اور ان کا لطف و کرم ہے کہ وہ حوصلہ افزائی کے لیے بیٹھے ہیں. البتہ یہ الگ مسئلہ ہے کہ کل یہ شکوا تھا کہ وقت نہیں ہے, آج اور تاخیر ہو گئی ہے, تو اب یہ بہت مشکل ہوتی جا رہی ہے بات کے موضوع کو کس حد تک اور کہاں تک لے جا کر کے چھوڑا جائے. لیکن بہرحال جلدی جلدی عرض کروں, گفتگو ہماری اس موضوع پر ہو رہی تھی اور وہ ایسا موضوع ہے کہ جو ہر زمانے کے لیے لازم رہا, ضروری رہا اور آج ہمارے لیے بھی نہایت ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انسان کی ساری شخصیت اور اس کی قدر اور قیمت اس کی معرفت طے کرتی ہے. دوسری کوئی چیز نہیں ہے کہ جس سے انسان کی قیمت کا اندازہ لگایا جا سکے کہ اس انسان کی قیمت کیا ہے. معرفت انسان کی قیمت کو طے کرتی ہے, جتنی اس کے اندر معرفت ہے اتنا ہی وہ انسان قیمتی ہے. البتہ نظروں کا فرق ہو سکتا ہے, یہ جو میں عرض کر رہا ہوں یہ نگاہ خدا میں, نگاہ پیغمبر میں اور نگاہ معصومین علیہ السلام کی گفتگو ہو سکتا ہے کہ ہماری نظر فرق کرے, ہم زیادہ پیسے والے کو زیادہ قیمتی سمجھیں, ہم زیادہ پراپرٹی والے کو زیادہ بڑا آدمی کہہ لیں, ہم بڑے اونچے اور مقام یا منصب پر فائز کسی انسان کو بڑا آدمی سمجھ لیں اور قیمتی آدمی سمجھ لیں, مگر نگاہ قدرت میں انسان قیمتی وہی ہے کہ جس کے پاس معرفت ہے, اور وہ انسان اتنا قیمتی ہے جتنی اس کے پاس معرفت ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد.
चुनांचे इसी के तहत गुफ्तगू हो रही थी कि इंसान के लिए लाजिम यह है कि वो मारिफत पैदा करे, ना इम्मा को, ना पैगंबरों को, ना खुदा को, किसी को भीड़ नहीं चाहिए, बामारिफत अफराद चाहिए। चुनांचे हमें हर दौर में मासूमीन के इर्द गिर्द भीड़ नज़र आई, मजमा नज़र आया, मगर हमेशा हर ईमान जिस बात का शिकवा करता रहा वो यही था कि उसके ज़माने के लोगों ने उसे पहचाना नहीं। ये मुश्किल हर ज़माने के लोग की रही, ये मुश्किल हर ज़माने के और हर अहद में रही। हर इमाम को जिस चीज़ का सामना करना पड़ा वो यही मुश्किल थी कि लोग उसे बहसियत आलिम तो मान लेते थे कि अपने ज़माने में आलिम है, वो एक मुक़दस इंसान की हैसियत से उसे मान लेते थे कि इनसे ज़्यादा मुक़दस इस ज़माने में कोई नहीं। मसलन ये सब कुछ रहा है, मगर मसला ये नहीं है कि आप उसे सिर्फ मुक़दस मान लें, उसे आलिम मान लें। हैसियत उसकी इमामत की है, लिहाजा उसे इमाम मान लें। और तवज्जो करिए, चूँकि जब वक्त कम हो जाता है तो फिर गुफ्तगू जो है वो इसी तरीके की होती है कि जल्दी जल्दी कुछ बातें अर्ज़ की जाएँ। एक सलवात पढ़ लें मोहम्मद वाले मोहम्मद, बहुत तवज्जो करिए। चुनांचे यही वजह है कि आप देखें कि इंसान की खिलकत का हदफ यही है कि इंसान अपने रब को पहचाने। जहाँ कहीं भी आपको कोई दावत मिलेगी उसमें यही इरफान और मारिफत का लफ्ज़ है। हम बातों को बड़ी आसानी से तस्लीम कर लेते हैं, मान लेते हैं, ये एक अलग मसला है, मगर दीन हमसे ये चाहता नहीं है कि हम कोई भी बात बड़ी आसानी से मान लें। तवज्जो करिएगा, दीन का मुतालबा इंसान से ये है ही नहीं कि किसी ने कुछ कह दिया और उधर उसने सुना और मान लिया, जबकि ये वो तरबियत है कि जो बाकायदा की जा रही लोगों की, कि अब लोगों के पास आंखें तो हैं मगर वो देखते नहीं, कान तो है मगर वो सुनते नहीं, दिल तो है मगर कुछ समझते नहीं। उन्होंने अपनी आँख, कान, दिल सबको हवाले कर दिया है मीडिया के, यहाँ तक कि इंसान के अंदर से एहसास ख़त्म हो गए। अपने उस्ताद का जुमला नकल कर दूँ, वो कहते हैं अब इंसान इतना टीवी ज़दा हो गया है कि अब न इसे सर्दी का एहसास रह गया, न गर्मी का एहसास रह गया। अगर न्यूज़ में आ जाए कि आज बहुत ज़्यादा सर्दी है तो उसे सर्दी लगने लगती है, अगर टीवी में बता दिया जाए कि बड़ी गर्मी पड़ रही है तो उसे गर्मी लगने लगती है। ये फिक्र को इस हद तक इंसान के कंट्रोल किया जा चुका है, ये हकीकत है। तवज्जो करिए, क्या इंसान वही बोलता है जो अखबार बोलता है, वही सोचता है जो टीवी से सोचाता है, सोचने को मजबूर करता है? यानी अब इसके पास न अपनी फिक्र रह गई, न इसके पास अपनी अक्ल रह गई, न ये अपनी मर्जी से कुछ बोल सकता है, न अपनी मर्जी से कुछ देख सकता है। और जिस तरफ ये ज़माना जा रहा है, ये दुनिया तेज़ी से उधरी पड़ रही है। आप नौजवानों से गुफ्तगू करके देख लें, आप लोगों से बात करके देख लें, कहीं ना कहीं पूरी गुफ्तगू में अखबार के हवाले आ जाएंगे, टीवी के हवाले आ जाएंगे। तवज्जो करिएगा, जबकि मैं जल्दी से एक बात अर्ज़ कर दूं दरमियान में, हालांकि ये नहीं चाहता था मगर बात यहाँ तक पहुँच गई है। ये आम लोग तो कर सकते हैं क्योंकि वो आवाम हैं, मगर मुहिब्बान अहले बैत को इसकी इजाज़त नहीं है, मोमिनीन को इस बात की इजाज़त नहीं है। क्यों? इसलिए कि अमीर कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब इरशाद फरमाते हैं कि मोमिन के पास चार आंखें होती हैं। आज तक कोई मोमिन ऐसा देखा आपने जिसके पास चार आंखें हों? आंखों की बात हो रही, चश्मे की नहीं। एक सलवार पढ़ी मोहम्मद वाले, इमाम फरमाते हैं मोमिन वो है कि जिसके पास चार आंखें हैं, यानी ये गुफ्तगू सिर्फ मोमिनीन की है। आवाम दो आंखों से देखते हैं मगर मोमिन चार आंखों से देखता है, तो आवाम से ज़्यादा देखना चाहिए। तवज्जो करिए, लोगों ने पूछा कि ये चार आंखें कहाँ हैं? इमाम ने फरमाया दो उसके चेहरे पर हैं, ये ज़ाहरी आंखें, दो उसके कल्ब में है, ये बातनी आंखें। तो ज़ाहरी आंख से ज़ाहरी चीज़ें देखेगा, बातनी आंख से बातिन देखेगा। तवज्जो करिएगा, मतलब इसका क्या है? मतलब ये है कि ज़माने के शोबेबाजों से दुनिया धोखा खा सकती है, मोमिन धोखा नहीं खा सकता। इसलिए कि हर ज़माने में ये काम किया जाएगा कि हकीकत कुछ होगी, आपके सामने कुछ बना के पेश किया जाएगा। अब अगर आप मोमिन हैं तो आपकी नज़रों में इतनी सलाहियत होनी चाहिए कि लाख मुलम्माकारी की जाए मगर आप हकीकत पहचानें।
तवज्जो करिएगा, आप हकीकत पहचाने। और अगर बड़े बड़े सजदे हैं, तवील रुकू हैं, कसरत से नमाजें हैं, कसरत से रोजे हैं, ये सब कुछ है, मगर नजरों में बसीरत नहीं पाई जाती, नजरों में वो सलाहियत नहीं पाई जाती कि कोई भी आकर के इसे गुमराह करके चला जाए, तो ये फिर अपने गर्द गरीबान में मुंह डाल करके सोचे कि कहीं हमारे ईमान में कोई नक्स तो नहीं। तवज्जो करें, क्यों? इसलिए कि अगर मोमिन है तो इसे हकीकत देखनी चाहिए। अब ये बात से बात निकल रही है, मगर मैं जल्दी जल्दी अर्ज कर रहा हूँ। क्यों? उसकी एक वजह यह है, कम से कम वो इसे कह करके आगे बढ़ूंगा, और अभी आगे मुमकिन है आज या फिर अगली किसी गुफ्तगू में इसकी और वजाहत आपके सामने आ जाए। क्योंकि हक वो चीज़ है ही नहीं जिसे ज्यादा देर तक छिपाया जा सके। तवज्जो करिए, हक वो चीज़ है ही नहीं जिसे बहुत देर तक छिपाया जा सके। हक के अंदर खुद शुआएं हैं, हक के अंदर खुद ऐसे नूर हैं कि ज़रा सा भी कोई सुराख हुआ वहाँ से हक की किरण फूटेगी। अब अगर मोमिन की नज़रों में सलाहियत है तो उस किरण को देख के हक तक पहुँचेगा। तवज्जो करिएगा, हक तक पहुंचेगा। हक के ऊपर बहुत देर तक पर्दा डालना मुमकिन ही नहीं है। हक बहरहाल जाहिर होके रहेगा। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले नाम। तवज्जो करें, एक काम पहले होता था, अब तो धीरे धीरे खत्म हो गया ये सब। और उसे कहते थे नजरबंदी, है ना? अक्सर चौराहों पे, सड़कों पे कहीं ना कहीं कुछ शोभदाबाज भीड़ लगाए हुए, होती चीज कुछ थी और दिखाते कुछ थे। कुछ लोग तालियां बजाते थे, जो समझदार लोग थे वो समझाते थे, नहीं भाई ये जो दिख रहा है वो है नहीं। अभी दिख रहा है तो कैसे नहीं है? कहा उसने नजरबंदी किया है, हकीकत कुछ है और नजर कुछ आ रही है। अब वो क्यों धीरे धीरे खत्म हो गए? क्योंकि अब ये सारा काम मीडिया करने लगी। क्योंकि अब ये काम दूसरे लोगों ने ले लिया है, काम वही है, हकीकत कुछ है, दिखाया कुछ जाता है, और ये काम हमेशा किया जाता है। अगर ऐसा ना हो तो पैगंबर अपनी दुआ में परवरदिगार आलम से ये फकरा न कह रहे हों, रब्बे अरिनिल अशिया कमा हिया, ये परवरदिगार हमें चीजों को वैसा ही दिखा जैसी वो हैं। अजीब बात है, देखें ये दुआ है, और दो मासूमीन की दुआओं में फकरा है, पैगंबर इस्लाम की दुआ में भी ये जुमला है, इमाम सज्जाद की दुआ में भी ये जुमला है। दो दो मासूम बारगाह खुदा में ये दुआ कर रहे हैं, रब्बे अरिनिल अशिया कमा हिया, ये परवरदिगार हमें चीजों को वैसा दिखा जैसी वो हैं। यानी ये बात तय हो गई कि होता कुछ है और दिखाया कुछ जाता है। तवज्जो करिए, हमारी तरबियत है, ये हमारी फिक्र को झिझोड़ा जा रहा है कि हमेशा हर नजर आने वाली चीज के पीछे ना भाग जाना कि जो दिख रहा है वही हकीकत। और तवज्जो कर ले, एक नबी की दास्तान नकल किया पुराने मजीद में, बहुत सारे अंबिया की दास्तान नकल किया है, उसमें एक बुजुर्ग अजीम नबी है जनाब याकूब। कई बेटे हैं, एक जनाब यूसुफ हैं। जनाब यूसुफ चूंकि बाद में वसी होने वाले हैं, जानशीन होने वाले हैं, हुज्जत खुदा हैं, विलायत जनाब यूसुफ के पास है, आइंदा के नबी भी हैं, लिहाजा इन पर तवज्जो ज़्यादा है बाप की। ये चीज़ जो है दूसरे भाइयों को परेशान करती है, तो साहब हम भी उन्हीं के बेटे हैं मगर हमारे ऊपर वो इल्तफात नहीं है जो यूसुफ के ऊपर है, ज़्यादा वो हसद पैदा होना शुरू हुआ। तवज्जो कर, जनाब याकूब कभी भी यूसुफ को अपने से जुदा नहीं होने देते थे। सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद, अपने से दूर नहीं जाने देते थे, और भाई इस कोशिश में रहते थे किसी तरीके से यूसुफ को इनसे जुदा किया जाए। तरह तरह से बहाना और तरह तरह से कोशिश किया करते थे कि जब उन्हें जंगल जाना हो, जब लकड़ियां लेने जाना हो, जब भेड़ों को चराने जाना हो, जब किसी काम से जाना हो, तो अब्बा हमें हमारे साथ यूसुफ को भी भेजें। पर जनाब याकूब नहीं भेजते थे। एक दिन उन्होंने शिकवा बढ़ा दिया कि आपको हम पे एतमाद नहीं है, भरोसा नहीं, आप एतमाद तो करें, यूसुफ को हमारे हवाले करें, जाएगा खेले कूदेगा, छोटे से हैं जनाब यूसुफ, कुछ बाहर घूम लेंगे, फिर लेंगे, टहल लेंगे, खेल लेंगे,
बिलाखिर जनाब याकूब ने इजाज़त दे दी ताकीद के साथ कि देखो तवज्जो रखना, ख्याल रखना। बहुत ताकीद के साथ यूसुफ को उनके हवाले किया। इधर मिशन ये है कि इन्हें बाप से दूर करना है, कत्ल कर दिया जाएगा। कुरान मजीद ने इसे नकल किया है कि आपस में भाइयों ने गुफ्तगू की कि उक्तलू यूसुफ वित्रहू, या तो यूसुफ को कत्ल कर देते हैं कहीं दूर उख्तादा ज़मीन पर ले जा कर के छोड़ देते हैं, और जब कुछ हालात सब कुछ ठीक ठाक हो जाएंगे, कुछ दिन अब्बा रो पीट के चुप हो जाएंगे, तो बाद में हम लोग सालेह हो जाएंगे। यह लफ्ज़ कुरान मजीद का है, मगर इस वक्त मौजू ये नहीं। एक आए कत्ल करने का इरादा, एक भाई ने कहा भाई क्या ज़रूरत है कत्ल करने से, क्या फ़ायदा, हमारा मकसद बाप से दूर करना है, इन्हें ज़िंदा कुएँ वगैरह में डाल दिया जाए, कोई काफिला आएगा अपने साथ ले जाएगा, हमारे दामन पर भाई के कत्ल का इल्ज़ाम भी हमारे ऊपर नहीं आएगा, दाग भी नहीं आएगा। लोगों ने इस बात को पसंद किया, जनाब यूसुफ को कुएँ में डाल दिया गया, वो सारी कहानियाँ जानते हैं। मगर अब्बा को क्या जवाब दिया जाएगा, लिहाजा जनाब यूसुफ का कुर्ता उतार लिया उन्होंने, एक जानवर ज़िबह किया और उसका खून उस कुर्ते में लगा करके रोते पीटते बाप की खिदमत में आए। क्या हो गया, अरे साहब गजब हो गया, हम सामान की हिफाजत के लिए यूसुफ को छोड़ करके हम लोग जंगल में चले गए, और जब लौटे तो क्या देखते कि एक भेड़िया आया और यूसुफ को चीर फाड़ गया। हमारी इसमें कोई कोताही नहीं, हमारी कोई खता नहीं, कोई गलती नहीं, ये उनका कुर्ता हाजिर है। तवज्जो करिएगा, ये नबी के बेटे हैं जो एक खबर लाए हैं, ये नबी के लिए खबर लाए हैं, नबी के बेटे खबर लाए हैं। तवज्जो करिएगा, आप अंदाजा लगाएं, जैसे ही ये खबर घर में पहुंची पूरे इलाके में एक अजीब माहौल, घर वाले रोने लगे, पीटने लगे, कोई मुंह पीट रहा है, कोई सीना पीट रहा है, हाय यूसुफ हाय यूसुफ, यूसुफ पर रोना गिरिया शुरू हो गया। तवज्जो करिए, सिर्फ वो कुर्ता देख करके खून भरा, हर एक मातम कर रहा है, फिराक में यूसुफ के रो या जनाबे याकूब भी रहे, मगर जुदाई में यकीन है कि यूसुफ जिंदा है। और तवज्जो करिए, क्यों, इसलिए कि सिर्फ यकीन नहीं, अपने यकीन का इजहार कर दिया, और कैसे, क्योंकि सब दो आंखों से देख रहे थे, सिर्फ कुर्ता ये नबी था, ये चार आंखों से देख रहा था, लिहाजा हकीकत को देख रहा था। पलट के जनाबे याकूब ने फिगरा कहा, कैसा रहम दिल भेड़िया था कि जिसने यूसुफ को तो चीर दिया, कुर्ते को सही छोड़ दिया। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, ये क्या है, हक को बहुत देर तक छिपाया नहीं जाता, हक के ऊपर बहुत देर तक पर्दा नहीं डाला जा सकता। अगर नजरों में बसीरत है, अगर दिल के अंदर आंखें पाई जाती हैं और एक मोमिन है तो ये नूर ईमान से देखता है। तवज्जो करिएगा, तो चूंकि बातें जल्दी जल्दी अर्ज कर रहा हूं, लिहाजा ये जब भी आप देखेंगे, एक और सलवात पढ़ ले मोहम्मद, बात यहां से घूमी थी और अर्ज ये कर रहा था कि इस्लाम शरीयत दीन खुदा ये कभी हमसे इस बात का मुतालबा करते ही नहीं है कि जो चीज़ तुम्हारे सामने पेश की जाए बस मान लो, जो चीज़ दिखाई जाए बस कबूल कर लो, जो चीज़ बताई जाए बस तस्लीम हो जाओ, जी नहीं। मोमिन को खुददार बनाया है इस्लाम ने। तवज्जो करें, अकल की कसौटी पे परखो, फिक्र करो, समझो, हकीकत को दर्क करो, तब कबूल करो। यही वजह है कि आम लोगों की तो बात दूर, जिन्हें मासूम बना करके भेजा, इन्हें भी ज़बरदस्ती नहीं मनवाया। और तवज्जो करिएगा, इन्हें भी ज़बरदस्ती इस्लाम ने नहीं मनवाया है। कोई बच्चा ऐसा नहीं है कि जिसने कोई ज़िंदगी में एक मजलिस सुनी हो और इस हदीस को ना सुना हो। पैगंबर मिंबर पर हैं और इमामैन हसनैन जो है वो दाखिल हो रहे हैं, चूँकि रवायत दोनों के लिए पाई जाती है, ज़्यादा मैंने इमामैन का लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया। कुछ ऐसा हुआ, कदम जो है वो उलझे अबा में, पैगंबर ने खुतबा तोड़ा। ये वाक़ियात पढ़ना मेरा मकसद नहीं है, मैं सिर्फ गुफ्तगू को मुसलसल कर रहा हूँ। पैगंबर खुतबा तोड़ कर के गए, इमाम हुसैन को उठाया, लेकर के वापस मिंबर पे आए। अब क्या कहते हैं, हाजा हुसैन फारिफू, ये हुसैन है, इसे मान लो, मान लो।
ये हुसैन है इसे पहचान लो, यानी हुसैन जैसी शख्सियत को भी पैगंबर मनवा नहीं रहे हैं, पहचानवा रहे हैं। तो रहे मोहम्मद वाले पहचनवा रहे हैं। अब यहाँ से अगर आप चाहें तो बहुत सारे मसाइल खुद ब खुद हल कर सकते हैं। अरे फला भी बड़ा मानने वाला है, वो फला भी बड़ा मानने वाला है, वो इतना खर्चा करता है, और वो भी जब भी गुजरता है वो हाथों को जोड़ देता है और वो ताजिया निकालता है। असल में पैगंबर को, खुदा को, इस्लाम को मानने वालों की ज़रूरत ही नहीं है। तवज्जो करिएगा, मुतालिबा दीन का ये है कि हमें मानने वालों का मजमा नहीं चाहिए, हमें ये देखना है कि पहचानने वाले कितने हैं। लिहाजा बहुत से लोग मुश्किल में रहते हैं, इनका क्या होगा, उनका क्या होगा, आप क्यों परेशान है, क्या होगा। दीन ये कह रहा है कि पहचानता है या नहीं, इसलिए कि कुल उसकी कीमत उसकी मारिफत तय करेगी। मानना किसी चीज को किसी इंसान की कीमत नहीं तय करेगा। लिहाजा पहली हदीस जो बिल्कुल छोटी सी और हर बच्चा जानता है, आधा हुसैन और फारिफून, ये हुसैन ही से पहचानो। अच्छा बात मैं नीचे से क्यों शुरू कर रहा हूँ, ऊपर से चलते हैं। खुद खुदा उसने अपने को मनवाया, अपने को मनवाया। ऊपर से गुफ्तगू, कुन तो कंजम मखफिया, मैं एक छिपा हुआ खजाना था, फहबत अन उरफ, मैंने ये चाहा कि मैं पहचाना जाऊं। यानी खुदा भी अपने आप को मनवाना नहीं चाहता है कि पूरी दुनिया हमें मान ले, तस्लीम कर ले। जी नहीं, इसलिए कि जिससे जिससे उसने मनवाना चाहा वो सब मान रहे हैं। जिससे उसने चाह लिया कि मनवाना है वो मान रहे हैं, और मजाल नहीं है कि न माने। इस हद तक मजबूर है मानने पे कि अगर रुकू में खल कर दिया है तो कमर सीधी नहीं कर सकते, अगर सजदे में है तो रुकू में नहीं आ सकते। जिससे उसने चाहा कि मनवा लिया जाए वो मान रहे हैं और सुबह कयामत तक मानेंगे, मगर हमसे मुतालबा मानने का नहीं है, हमसे मुतालबा पहचानने का है। ये इमाम हुसैन वो परवरदिगार, और अब इस दरमियान में अपने ज़माने का इमाम, मन माता वलम यारिफ इमामा दमाने ही माता मीत तल जाहिलिया, जो इस हाल में इस दुनिया से उठे कि अपने ज़माने के इमाम को न पहचानता हो, वो जाहिलियत की मौत मर गया। जहाँ आप उठा के देखेंगे मानने का मसला नहीं है। हदीस यूँ हो सकती थी ना कि जो अपने ज़माने के इमाम को इमाम माने बगैर इस दुनिया से चला जाए वो जाहिलियत की मौत मर गया, मगर पैगंबर यूँ नहीं कह रहे। पैगंबर कहते हैं जो अपने ज़माने के इमाम को पहचाने बगैर मर जाए। कुछ तो बात है, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। जो कुछ भी मुतालबा है दीन का, शरीयत का, वो इंसान से मारिफत का है। क्यों? इसलिए कि मारिफत जो गुल खिलाती है, वो आइंदा की गुफ्तगू में आपके सामने अर्ज करूंगा। अगर मारिफत के बगैर अमल है, इसकी कीमत कुछ नहीं है। जितनी मारिफत बढ़ती जाएगी उतना ही इंसान की के अमल की कीमत और इंसान की कीमत और हैसियत बढ़ती चली जाएगी। तवज्जो करें आप, लिहाजा मुतालबा ये है कि पहचानो, फिक्र करो। हमने कल ये अर्ज किया था कि हमको हर ज़माने में आइमा के पास कुछ ना कुछ मजमा नज़र आ रहा है, भीड़ नज़र आ रही है, मगर किसी इमाम को न भीड़ चाहिए न मजमा चाहिए, और न कभी भीड़ और मजमे पे खुश होना चाहिए, क्योंकि जिस चीज़ पर वो खुश नहीं हुए उस पर हम क्यों खुश हों। तवज्जो करें, जिस चीज़ पर वो खुश नहीं हुए उस पर हम काहे के लिए खुश हों। हम बड़ी जल्दी खुश हो जाते हैं, इस काम में इतने लोग आए, इस फला जगह के ऊपर इतना मजमा हुआ। जी नहीं, मजमा कभी मेयार नहीं। मजमा न खुदा को चाहिए, मजमा न पैगंबर को चाहिए, मजमा न आइम्मा को चाहिए, कुछ नहीं। हाँ ये देखना है कि इस भीड़ में पहचानने वाले कितने हैं। तवज्जो करिएगा, चुनांचे हमेशा किल्लत को सताइशी लफ्ज़ों से कुरान मजीद ने भी याद किया है, अहादीस में भी तारीफ़ की गई है, अक्सरियत की हमेशा मजम्मत की गई है। बहुत तवज्जो करिए, क्यों? इसलिए कि भीड़ में अक्सरियत जो है वो होती है कि जो हक से हटी हुई हो। हर ज़माने के इमाम के साथ जो मुश्किल रही वो यही रही। कल की गुफ्तगू यहाँ से इस मौजू पे आई थी कि आज जो ये हम फर्श बिछा के बैठे हैं, ये जो मजलिसें हैं, ये जो ज़िक्र हुसैन है, ये जो गिरिया बुका है, ये जो इतना बड़ा हादसा है जो करबला के मैदान में, इसके पीछे जो असली सबब है वो क्या है? बे मारिफती अपने ज़माने के इमाम से।
यानी अगर ज़माने के लोग अपने ज़माने के इमाम को पहचानते होते तो ना हुसैन करबला में इतनी मुख्तसर तादाद में होते और ना मुस्लिम इस तरीके से तन्हा होते कूफे में। तवज्जो करिए, अब मसला ये है कि अब इसके बाद शिद्दत से मासूमीन ने जिस मौजू पे काम किया है वो यही था, वो काम यही था। चौथे इमाम ने मदीने वापस आने के बाद जो बुनियादी काम शुरू किया वो लोगों को इल्म पहुंचाना, बामारिफत बनाना, लोगों की फिक्रों को झिझोड़ना। क्यों, कब तक मासूमीन कत्ल होते रहेंगे, कब तक ज़माना अपने ज़माने के इमाम से इस तरीके से गाफिल रहेगा और हर ज़माने का इमाम बिल्कुल तन्हा रहेगा। लिहाजा ये काम शुरू किया इमाम चहारुम ने, इसको मकतब की शक्ल दे दिया पांचवें इमाम ने और इसको यूनिवर्सिटी बना दिया छठे इमाम ने। काम शुरू किया, बाकायदा इस पर मेहनत की गई। ये कल बात कहते कहते रह गया था मैं कि अचानक पांचवें और छठे इमाम के पास पूरी दुनिया से इतना मजमा क्यों टूट पड़ा। अचानक सबको बशारत हो गई, सबने खाद देख लिया, क्या हो गया है? हर इलाके हर बस्ती से लोग चले आ रहे हैं, काहे के लिए आप आ रहे हैं मदीने में सादिक आले मोहम्मद से इल्म हासिल करने, इमाम बाकिर से इल्म हासिल करने के लिए, क्यों? अभी एक मर्जे वक्त की तहकीक है, जल्दी से अर्ज़ कर रहा हूँ, हालांकि दामन वक्त में गुंजाइश नहीं लेकिन बच्चों के काम आएगी, लिहाजा मैं खिताब ज़्यादा नौजवानों और बच्चों से कर रहा हूँ, तवज्जो करिएगा। हर हर रुख और हर हर मौजू पर आज मुहक्किकीन ने काम किया है, बहुत तवज्जो करिए। ये देखें आप, बड़ी अजीब बात करने जा रहा हूँ, इस हद तक कि आज हमारे पास मसलन अहादीस मौजूद हैं, इकट्ठा हैं मासूमीन की, मौजू के एतबार से उनको अलग अलग किया जा चुका, मासूमीन के एतबार से अलग किया जा चुका। ये इतनी हदीस इमाम अली की मौजूद है, बहुत गौर कीजिएगा, ये इतनी हदीस पैगंबर की मौजूद है, इतनी हदीस फ़लाँ इमाम की, फ़लाँ इमाम, फ़लाँ इमाम। मौजूआत के एतबार से भी कि नमाज के मौजू पर हमारे पास इतनी हदीसें मासूम की हैं, रोज़े के मौजू पर इतनी हदीसें हैं, मसलन हज के मौजू पर इतनी हदीसें हैं, खूब गौर कीजिएगा। अब जब तहकीक करते करते इस वादी में आगे बढ़े, बागे तबा तबाही की तहकीक और बड़ी गज़ब की तहकीक, सन रह गया ज़माना जब ये तहकीक सामने आई, कहते हैं कि हम जब तलाश करते हैं फ़िक़्हा के बाब में, खूब गौर कीजिएगा, यानी मसाइल के बाब में, नमाज के वाजिबात, नमाज के मुहर्रमात, वज़ू का तरीक़ा, रोज़े का मसला, हज का मसला, मसाइल, तो हदीसें मासूमीन की वो दो हिस्सों में, या फ़िक़्हा के उनवान पे जिसमें मसाइल बयान किए गए और या अखलाकी बातें हैं। तवज्जो, कहते हैं कि इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कितने ज़माने तक इमाम रहे, जल्दी तवज्जो करें, 40 हिजरी में इमाम अली शहीद हुए, इमाम अली की शहादत के बाद से इमाम कौन है, इमाम हसन। कब से शहीद हुए इमाम हसन, सन 50 हिजरी में, यानी 10 बरस तक ज़माने का इमाम कौन था, इमाम हसन अलैहिस्सलाम। 50 हिजरी से 60 हिजरी में रजब में मदीना छोड़ रहे हैं, 61 की मुहर्रम में इमाम हुसैन की शहादत, 10 बरस तक कौन ज़माने का इमाम रहा, इमाम हुसैन। तवज्जो करिएगा, यानी 10 बरस तक इमाम हसन, 10 बरस तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, 20 साल का ये ज़माना है। खूब तवज्जो करिए, पैगंबर से हदीसें भरी पड़ी हैं, अमीरुल मोमिनीन से हदीसें, चूँकि खिलाफत भी इमाम को मिली है और इमाम हाकिम भी रहे हैं। उसके बाद हदीसें शुरू होती हैं वो चौथे इमाम से कुछ, और फिर पाँचवें और छठे इमाम से ज़्यादा फ़िक़्हा के बाद में, फ़िक़्हा के बाद में जो हदीसें आती हैं वो पूछने पर आती हैं। मसलन कोई रावी आया, उसने इमाम से पूछा मसलन कि मौला ये बताइए कि मैं फला जगह सफ़र पे जा रहा हूँ, मेरी नमाज कसर होगी या पूरी, है ना, तब ये मसला आइम्मा बताते थे, मसाइल पकड़ के लोगों को रोक के नहीं बताए जाते। इखलाकी बातें यूं ही कहीं भी मजमे में कही जा सकती हैं। तो अब मसला ये है कि जब ये तहकीक की गई कि इमाम हसन और हुसैन से हमारे पास फ़िक़्हा के बाब में गिनती की उंगली पर शुमार करने के बराबर हदीसें हैं, बस क्या हो गया, 20 बरस तक इसी मदीने में, अब आप बिल्कुल दकीक अगर चाहते हैं तो 19.5 बरस तक, क्यों, इसलिए कि 40 हिजरी में इमाम अली की शहादत के बाद 6 माह तक इमाम की फैमिली कूफे में रही है, फिर
मुकाबला हुआ है, जंग के हालात बने हाकिम शाम से, सुलह हुई और फिर इमाम हसन फैमिली को लेकर के वापस मदीने आ गए, सब में 6 माह गुजर गए। तो चलिए आप 19.5 बरस मान लीजिए, 19.5 साल तक दो दो ऐसे इमाम कि जिनकी सारी नाजबरदारी अहल मदीना देख चुके थे पैगंबर के जरिए से, कि पैगंबर कभी इन्हें दोष पे सवार करते हैं, पैगंबर कभी इनको जबान चुसाते हैं, पैगंबर इनकी हदीस में फजाइल में हदीसें बयान करते हैं, पैगंबर इन्हें इनके लिए नाका बनते हैं, पैगंबर इन्हें मेंबर पर अपने साथ लेकर के, सब मजमे ने देखा था। मगर 20 बरस के इस दौरान में गिनती की चंद हदीसें फिका के बाब से आज हमारे पास इमाम हसन हुसैन से होना, ये इस बात की दलील है कि इस मदीने ने इन दो इमामों को कितना तन्हा कर दिया। यानी क्या मसाइल लोगों के पास नहीं थे? थे, लेकिन न इमाम हसन से पूछे जाते थे न इमाम हुसैन से पूछे जाते थे। तवज्जो करिएगा, अब समझ में आएगा अचानक वाकये करबला के बाद ऐसा क्या हो गया कि पूरी दुनिया से भीड़ चली, एक मजमा चला और इसी मदीने में आकर के कहते हम किसी से इल्म नहीं हासिल करेंगे, या इमाम बाकिर से पढ़ेंगे या इमाम सादिक से पढ़ेंगे, कोई भी मसला तब तक तय नहीं माना जाएगा जब तक कि उसमें इमाम बाकिर की राय न शामिल हो या इमाम सादिक की राय न शामिल हो। या अचानक कुछ मौजज़ा तो नहीं हुआ? सलावत पढ़े मोहम्मद वाले कुछ ऐसा हुआ है क्यों? इसलिए कि इमाम सज्जाद जब पलट करके आए हैं तो हर चीज़ पर पाबंदी लगी है, ना खुतबा दे सकते हैं मदीने में, हम ये समझे कि रिहा होके आ गए, मगर ये रिहा नहीं है। अब बज़ाहिर हाथों में हथकड़ी और पैरों में बेड़ी नहीं है, मगर ये तहते नज़र हैं। तवज्जो करिएगा, हुकूमत की नज़र के ज़ेरे असर हैं सुबह शाम, न ये खुतबा दे सकते हैं, न ये मिंबर पे जा सकते हैं, न मस्जिद में बैठ के दर्स पढ़ा सकते हैं, इस हद तक पाबंदी है। तारीख उठा करके देख लें, न तफसीर कुरान बयान कर सकते हैं, इन सब पे पाबंदी रही है। और करबला से आने के बाद 35 बरस तक ये इमाम क्या करे कि पाबंदी लग गई तो अब हम घर में बैठते हैं, जब इजाज़त ही नहीं है तो बड़ी जिम्मा का जी नहीं। इमाम की एक सिफत ही यही है कि इमाम बहानेबाज नहीं होता, इमाम बहानेबाज नहीं होता। ये हम हैं कि क्या करें, तवज्जो, ये रास्ता बंद कर दिया गया, वो रास्ता बंद कर दिया गया, अब क्या करें, घर बैठे जिम्मेदारी खत्म हो गई? जी नहीं, जी नहीं। क्यों? एक जुमला कह रहा हूं दीदो, क्यों? क्योंकि इमाम इमाम होता है। अब अगर आप सुनना चाह रहे तो मैं जुमला कह रहा हूँ, इमाम इमाम होता है। इमाम का इमाम होना क्या मतलब? इमाम के मानी ही है सबसे आगे रहना। इमाम इस दुनिया में दूसरों के बनाए रास्ते पे चलने नहीं आता, अपने रास्ते पे जमाने को चलाने आता है। कि अगर लोगों ने रास्ता बंद कर दिया तो आप क्या करें? जी नहीं, ये इमाम वक्त है। कहाँ तक पाबंदी लगाओगे? जबान पे नजर लगी है हुकूमत की, मेम्बर पे नजर है हुकूमत की, मस्जिद में नजर है हुकूमत की, क्या करें? कैसे उलूम आले मोहम्मद को जमाने के हवाले करें? इस हद तक इमाम सज्जाद ने कोशिश की है। ये बात पढ़ी जा चुकी है और मैंने भी बारह पढ़ी, मगर बात आ गई है तो बच्चों के लिए अर्ज कर रहा हूं कि इमाम ने मेहनत की, और मेहनत के लिए फिर दास्तान बढ़ेगी कि इमाम अली ने अपने 23 साल दौर या 25 साल जो दौर रहा है उसमें मदीने के बाहर एक ज़मीन थी जिसे तैयार किया था, काबिल काश्त बनाया था। आने के बाद इमाम सज्जाद ने उस पर खेती बाकायदा शुरू की है, पैसा कमाया है, 100 फैमिलीज़ का खर्चा चलाते थे, जो पैसा बचता था उससे एक काम करते थे, ज़्यादा से ज़्यादा ग़ुलामों को ख़रीद के आज़ाद करते थे, ज़्यादा से ज़्यादा ग़ुलामों को ख़रीदते थे, आज़ाद करते थे। अब हुकूमत भी देख रही है मगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, एक एक इनका जुनून है, एक इनका नशा है। ठीक है, कार्य सवाब कर रहे हैं, ग़ुलाम ख़रीदते हैं आज़ाद कर देते हैं, ग़ुलाम ख़रीदते हैं आज़ाद कर देते हैं, मगर जब आप तारीख को दकीक नज़र से पढ़ेंगे तो हर तारीख ये लिखती है कि इमाम कम से कम 1 महीना हर ग़ुलाम को अपने पास रखते थे। अगर मतलब सिर्फ सवाब था तो उधर बाजार से ख़रीदते आज़ाद कर देते, मगर 1 माह अपने घर अपनी सोहबत में रखना क्या मतलब है? का ये असल में 1 माह अपने साथ रख करके आज़ाद नहीं कर रहे, ये इमाम 1 महीने में अपना मुबल्लिग तैयार कर रहे हैं। ऐसी
تربیت کر کے اسے آزاد کیا جا رہا ہے دیکھو تمہیں آزاد کر رہا ہوں تم فلا شہر میں جاؤ بس جاؤ تم فلا ملک میں جاؤ بس جاؤ تم فلا علاقے میں جاؤ بس جاؤ اب جب اس علاقے میں آ کے وہ زندگی گزارتا تھا چند دنوں کے بعد علاقے والے مانوس ہوتے تھے بڑے نیک انسان ہیں بڑے عالم ہیں بڑے قابل ہیں بڑے فاضل ہیں کہاں سے اتنا علم لیا کہ ہم نے ایک مہینہ در آل محمد پہ زندگی گزاری ہے دھیرے دھیرے علمی چراغ امام کا پورے تمام بلاد اسلامی میں جلنا شروع ہو گیا ہر طرف سے ایک مجمع چلا در آل محمد پر یہ کام کر کے امام سجاد نے امام باقر و امام صادق کے حوالے کر دیا کہ اب جو بھیڑ نظر آ رہی ہے آپ کو وہ مرہون منت ہے امام سجاد کی جو کام ہے امام سجاد علماء اہل سنت نے جو تعداد لکھی سب سے کم وہ 5,000 to 25,000 تک 1,00,000 تک لوگوں نے لکھا ہے کہ امام نے اپنی قوت بازو سے اتنے غلام خریدے و آزاد کیے اللہ اکبر کیوں اس لیے کہ دین بہانے بازی سے دینی ذمہ داریاں ختم نہیں ہوتی انسان پہ اتنی نظر اتنی فکر ہونی چاہیے کہ وہ اپنے لیے راستوں کو پیدا کر سکے اور بہت ساری باتیں کہنا چاہ رہا تھا آج کی حد تک مگر وقت کے دامن میں گنجائش نہیں لہذا جلدی جلدی اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ جو بات جو تمہارے سامنے جیسے آئے اسے تسلیم کر لو نہیں عقل کی کسوٹی پہ پرکھو فکر کرو سوچو سمجھو بے سوچے سمجھے قدم نہ اٹھا دو اور کم از کم حسینی کم از کم مومن کم از کم حسین کا چاہنے والا اگر اس کا ایک قدم بھی بغیر معرفت کے اٹھ جائے تو پھر کاہے کا حسینی مجھے نہیں معلوم کہ آپ کہاں تک میرے ساتھ آئیں گے مگر شاید اس رب کو آپ پسند کریں کیسا حسینی حسین تو وہ ہے کہ ان کا راہوار بھی ایک ایک قدم پہچانتا دو محرم بھی گزر گئی یعنی وہ محرم جس کے آپ منتظر تھے اس میں دو دن اور کم ہو گیا آج کی وہ تاریخ ہے کہ فاطمہ کا لال کربلا کے میدان میں پہنچ گیا آج کاروان حسین ابن علی کربلا میں آ گیا اللہ اس حال میں چلتے چلتے راہوار اپنی جگہ پہ رک گیا مقتل کہتا ہے امام نے پے در پے کوشش کی مگر جب ذوالجناح نے قدم نہیں بڑھایا تو پے در پے امام مظلوم نے 7 گھوڑے بدل دیے اب آپ دیکھیں اس جانور کو کتنی معرفت ہے اتنی شناخت ہے کربلا کی 7 گھوڑے بدلے گئے اور کسی نے قدم نہ بڑھایا تو امام نے کہا لوگوں سے کہ اس علاقے میں جو آبادی ہے لوگوں کو بلاؤ لوگ آئے امام نے کہا اس جگہ کا نام کیا ہے لوگوں نے مختلف نام بیان کیے کسی نے کہا غادریہ ہے کسی نے کہا نینوا ہے کسی نے کہا شط فرات ہے یہ ہے وہ ہے امام پوچھتے رہے اور کچھ اور کچھ اور ضعیف العمر انسان آگے بڑھا اس نے کہا اسے کرب و بلا بھی کہتے ہیں امام نے فکرہ کہا اعوذ باللہ من کرب و بلاء میں خدا کی پناہ چاہتا ہوں کرب و بلا سے اس کے بعد جناب عباس کو حکم دیا بھیا یہی وہ جگہ ہے جہاں ہمارے خیمے لگے ہوئے لہذا سواریوں کو روکا جائے خیمے لگائے جائیں خیمے لگا دیے گئے وقت چونکہ نہیں ہے لہذا مسائل بہت مختصر سا یہ جناب عباس کی بصیرت تھی کہ خیمے فرات کے کنارے لگائے گئے کیونکہ عباس جانتے ہیں بیویاں ساتھ میں ہیں ننے ننے بچے ساتھ میں ہیں گرمی کا زمانہ ہے لہذا فرات کے کنارے خیمے لگا دیے گئے اب ہماریوں کو بٹھایا گیا بیویوں کو ان کے خیموں پہ پہنچایا گیا تاریخ کہتی سب سے پہلے جس بیوی کو اس کے خیمے میں پہنچایا گیا وہ علی کی بیٹی زینب ہے بعض نے اس کو ذرا سفر کیا ہے کہ یہ واقعہ جناب ام کلثوم سے ہے بہرحال فرق نہیں کرتا ہے اصل واقعہ درست ہے اپنی جگہ کے اوپر زینب آئیں اور خیمے لگ رہے ہیں لوگ دھیرے دھیرے خیموں میں منتقل ہو رہے ہیں کہ اچانک جناب زینب در خیمہ پر آئیں اور آ کر کے کسی سے کہا میرے بھیا حسین کو بھیجو ابھی یہ پہلا قدم ہے زمین کربلا پہ زینب کا ذرا میرے بھیا کو میرے پاس بھیجو
इमाम को भेजा गया, आपको शहजादी बुला रहे हैं। इमाम खैमे में आए, बहन आपने मुझे याद किया? कहा भैया बैठिए। इमाम बैठे, ज़ैनब कहो क्या कहना चाहती हूँ? कहा भैया एक गुजारिश है। कहा ज़ैनब कहो। कहा गुजारिश इतनी है कि चलो कहीं और चल के तैयार करो, ये ज़मीन मुझे अच्छी मालूम है। ज़ैनब क्यों ऐसा कह रही हो? भैया दो बातें हो गई जो बड़ी अजीब थी। कौन सी दो बातें? अल्लाह अकबर, कौन सी दो बातें ऐसी हैं? ज़ैनब कहती हैं कि भैया बस मेरा दिल बहुत घबरा रहा है, ये ना पूछो, चलो इस ज़मीन से कहीं और चल करके खेमे लगाते हैं, वहाँ काफिला रोका जाएगा। इमाम कहते हैं नहीं ज़ैनब, ये जगह मुकद्दर हो चुकी है। कहा भैया पहला वाकया तो ये पेश आया, जैसे ही मैंने सवारी से कदम ज़मीन पर रखा, एक हवा का झोंका आया और कुछ गर्द करबला उड़ करके ज़ैनब के सर पे आ गई। भैया मैं इसे अच्छा नहीं माना। कहा दूसरी बात? कहा दूसरी बात ये है ज़ैनब भैया कि जब से मैं इस खैमे में आई हूँ, अजीब दिल बेचैन हो रहा है, ऐसा लगता है पुश्ते खैमा पे कोई रो रहा है, किसी के रोने की आवाज़ आ रही है। अल्लाह अकबर। इमाम ने सर को झुका लिया, कुछ देर खामोश रहे। कहते ज़ैनब तुम्हें एक वाकया सुनाते हैं, भैया कहो। कहा कि एक मरतबा हम और भाई हसन दोनों बाबा अली के साथ सिफीन के मैदान से लौट रहे थे, हमारा काफिला इसी सरजमीन पे पहुंचा था, बाबा ने काफिला रोका था और कहा था कुछ देर आराम करेंगे। भैया हसन ने बाबा को अपने जानू पे सुला लिया था, बाबा लेटे आंखों को बंद किया और उसके बाद कुछ देर के बाद जब आंख खोली तो बाबा की जबान पे कलमा इस्तिरजा था, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उठे तो बाबा की आंखों से अश्क बह रहे थे। मैं और भाई हसन घबरा के आगे बढ़े, बाबा खैरियत तो है, क्या हो गया? तब बाबा ने कुछ देर तक मुझे देखा, फिर भैया हसन की जानिब देख के कहते हैं बेटा हसन मैंने बड़ा अजीब ख्वाब देखा है, मैंने बड़ा अजीब ख्वाब देखा है। भाई हसन ने पूछा बाबा क्या ख्वाब देखा है? कहा मैंने देखा जैसे खून का एक दरिया है, चारों तरफ खून का एक दरिया है और इस दरिया के दरमियान मेरा हुसैन डूब रहा है, मेरा हुसैन डूब रहा है और मदद के लिए लोगों को आवाज दे रहा है, अरे कोई आए मेरी मदद के लिए, मगर लोग हुसैन की पुकार को सुनते तो है आगे बढ़ जाते हैं। भाई हसन भी तड़प गए थे, बाबा इस ख्वाब की ताबीर क्या है? कहा गए बेटा हसन अरे इस जमीन को सूंघो, इससे हुसैन के लहू की बू आती है, यही जमीन वो वादागाह है जहां हमारा घर लूटेगा, जहां हमारी आल को खत्म किया जाएगा, जहां मेरा हुसैन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बदल में खुदाई व तस्लीम अल्लाह, हमारे अल्लाह हमारे इस अमल को कबूल फरमा, हमारे गुनाह ने कबीरा व सगीरा को बख्श दे, हमें उस वक्त तक दुनिया से न उठा जब तक कि तेरी वाले मोहम्मद की ज़ात, तमाम मोमिन में जहाँ कहीं भी जो लोग भी बीमार हैं बिलखसूस बीमार मंजूर, इन सबको परवरदिगार बीमार करबला के सदक़े में शफाए कामिल व आजिल इनायत फरमाए, जो अफराद मकरूज़ हैं उनके कर्ज़ की अदायगी का अज़बाब फराहम फरमाए, जो अफराद हज ज़ियारत के मुश्ताक हैं उनको हज ज़ियारत से मुशर्रफ़ फरमाए, पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी मोमिन ने इस बीमारी और पाबंदियों के बावजूद फ़र्श अदाए हुसैनी बिछाया है, परवरदिगार उन तमाम मोमिन की हिफाजत फरमाए, परवरदिगार परचम इस्लामी को सरबुलंदी अता फरमाए, परचम कुफ्र व नफाक को सरनगू कर दे, हमारे ज़माने के इमाम के ज़ुहूर में तअज़ीम फरमाए, हम सब उनके आमाल में शरीक फरमाए।